प्यारे बच्चों, आप सभी का एजुकेशन सनशाइन में स्वागत है। बच्चों, आज हम सब लेसन 5D में 3 लेटर वर्ड्स साउंड ऑफ वॉवेल ओ सीखेंगे। हाँ, ओ साउंड से 3 लेटर वर्ड्स बनाना सीखेंगे। तो आइए अब बिना देर किए शुरू करते हैं। आप सब भी मेरे पीछे पीछे अपनी कॉपी में लिखोगे। ओके, वेरी गुड। तो चलो स्टार्ट करते हैं। बच्चों, मैं आप सबको बहुत ही इजी तरीके से लिखना सिखाऊंगी और आप सबको जल्दी से लर्न भी हो जाएगा। ओके, बस आप सब ध्यान से इसे पूरा देखो और मेरे पीछे पीछे रिपीट करते जाओ। ओके, तो आइए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हम टी ऑट, ऑट, ओ का साउंड क्या है? और टी का साउंड टा, ऑट। तो ऑट जोड़कर 3 लेटर वर्ड्स बनाएंगे। जैसे पी में ऑट जोड़ देंगे। पी का साउंड पा और ऑट, पॉट, POT, पॉट। अब HOT, एच का साउंड हा और ऑट, हॉट। अब NOT, एन का साउंड ना, ओ का साउंड ओ और टी का साउंड टा, नॉट, ना और टा, नॉट। अब COT, कॉट, सी का साउंड का और ऑट, कॉट। ओके, वेरी गुड। अब हम सब OG, ऑग, OG को क्या पढ़ेंगे? ऑग, ओ का साउंड ओ और जी का साउंड गा। तो ऑग जोड़कर शब्द बनाएंगे। शब्द यानी कि वर्ड्स, हिंदी में वर्ड्स को शब्द बोलते हैं। ओके, सो OG जोड़कर वर्ड्स बनाएंगे। जैसे DOG, डॉग, FOG, फॉग, डी का साउंड ड और ऑग, फॉग। अभी मैंने बताया ना, OG को ऑग पढ़ेंगे। तो डी का साउंड ड, ऑग, डॉग। एफ का साउंड फा और ऑग, फॉग। अब एल का साउंड ला और OG, ऑग, लॉग। जे का साउंड ज और OG, जॉग। जे का साउंड जा और ओ का साउंड ओ और जी का साउंड ग, जॉग। अब हम सब OP, OP जोड़कर वर्ड्स बनाएंगे। स्टार्ट करते हैं। COP, कॉप, HOP, हॉप, TOP, टॉप, POP, पॉप। अभी मैंने बताया ओ का साउंड ओ और पी का साउंड पा। इसको क्या पढ़ेंगे? ओ पा, ऑप। अब इसे पढ़ते हैं। सी का साउंड का और ऑप, कॉप। एच का साउंड हा और ऑप, हॉप। टी का साउंड ट और ऑप, टॉप। पी का साउंड प और ऑप, पॉप। ओके, वेरी गुड। अब नेक्स्ट OD ऐड करेंगे और वर्ड्स बनाएंगे। ओके, हाँ, OD जोड़कर वर्ड्स बनाएंगे। OD में जी ऐड करेंगे तो बन गया गॉड, GOD, गॉड। ग ओ ड, गॉड। ROD, रॉड। POD, पॉड। NOD, नॉट। OD को ऑड पढ़ेंगे। ओ का साउंड ओ और डी का साउंड डा, ऑड।
तो इसे कैसे पढ़ेंगे, ये समझ में आ गया। ओडी ऑड पढ़ते हैं इसको। जी का साउंड ग और ऑड गॉड, आर का साउंड रा और ऑड रॉड, पी का साउंड पा और ऑड पॉड, एन का साउंड ना और ऑड नॉड। ओके ओके, वेरी गुड। तो चलो एक बार हम सब फिर से इसे रीड करते हैं। आप सब मेरे पीछे रीड करना। ओके, रिपीट आफ्टर मी। POT pot, HOT hot, NOT not, COT caught, DOG dog, FOG fog, LOG log, JOG jog। अब COP cop, HOP hop, TOP top, POP pop, GOD god, ROD rod, POD pod, NOD nod। ओके, वेरी गुड। लिख लिया सबने? ओके, वेरी गुड। अब आप सब इसे लर्न करो। ओके, जल्दी से लर्न करो। मैं आप सबको 2 मिनट्स देती हूँ। ओके, उसके बाद हम सब ओ साउंड से 10 वर्ड्स लिखेंगे। तो मैं आप सबको अब एक क्वेश्चन दे रही हूँ। आप सबने लर्न कर लिया? ओके, वेरी गुड। नाउ राइट, WRITE, राइट 10 वर्ड्स, राइट 10 वर्ड्स 3 लेटर। मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख देती हूँ THREE 3 लेटर, ताकि आप लोग को रिमेंबर रहे कि 3 लेटर वर्ड्स ही लिखना है। राइट 10 वर्ड्स 3 लेटर। साउंड ऑफ वॉवेल ओ। ओके, वेरी गुड। तो चलो अब आप सब ओ साउंड से जल्दी से 10 वर्ड्स लिख कर दिखाओ मुझे। ओके, हाँ, आप सब अपनी अपनी कॉपी में लिखो जल्दी से। वेरी गुड। नाउ राइट फास्ट। देखो मैंने 8 तक नंबरिंग डाल दिया है और 9 और 10 का नंबरिंग में यहाँ डालती हूँ। ओके, आप सभी ऐसे ही लिखो। लिख लिया सबने? हेडलाइंस लिख लिया? ओके, चलो अब 10 वर्ड्स लिखते हैं। आप सबने लिख लिया? चलो अब मैं आप सबको लिख कर दिखाती हूँ। हम इसमें से कोई भी वर्ड, किसी भी वर्ड्स को पहले लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि POT पॉट को ही मैम ने पहले लिखा है तो मैं भी POT पॉट को ही पहले लिखूँगी, ऐसा नहीं है, या लिखूँगा। पहले मैं लिखती हूँ यहाँ GOD गॉड, HOT हॉट, NOT नॉट, COP कॉप, LOG लॉग। और चलो कौन बताएगा? अच्छा ठीक है, आप बताओगे? ओके, वेरी गुड। चलो बताओ जल्दी से। ओके, COT कॉट, वेरी गुड। अब और कौन बताएगा? ओके, NOD नॉड, वेरी गुड। अब कौन बताएगा? कॉप। नो, कॉप तो मैंने यहाँ लिख चुकी हूँ। देखो COP कॉप लिखा हुआ है ना। ओके, नाउ टेल मी न्यू वर्ड्स। कोई दूसरा वर्ड बताओ। ओके, ROD रॉड। ओके, वेरी गुड, ROD रॉड। चलो अब 2 वर्ड्स और बचे हैं, जल्दी से बताओ। कौन बताएगा? अच्छा ठीक है। ओके, 2 वर्ड्स मैं ही लिख देती हूँ। ओके, FOG फॉग। और नहीं, कॉट तो लिखा हुआ है, हॉट भी लिखा हुआ है। ओके, पॉट, POT पॉट। आप सबने भी लिख लिया? ओके, वेरी नाइस, वेरी गुड। तो अब आप सब इन सारे वर्ड्स को लर्न करोगे और अपनी अपनी मम्मा को सुनाओगे। ओके, वेरी गुड।
हाँ, और इससे आप सब होमवर्क में भी कर लेना। ओके, वेरी गुड। ओके, बाय किड्स।